अरे लाडले विनोद, मायूस मत हो यार, मैं आ गया ना। मेरे को अभी पता चला तेरा ब्रेकअप हो गया, वहां फटाक से तेरे पास। मैंने बोला कहीं हमारे विनोद भाई कोई गलत कदम ना उठा ले हैं। मेरे भाई तेरे को मैंने एक बात बोली थी ना कि तेरे खुशी के पल में आओ या ना हो, तेरे दुख वाले पल में तेरा भाई जरूर तेरा साथ देगा। मेरे भाई जो तू बोलेगा वो करेंगे यार, तू मेरा भाई है। ओए लाइट क्यों बंद कर रहा है विनोद भाई? ओए अच्छा नींद आ रही है क्या? अच्छा तू सो जा भाई, मैं घर जा रहा हूँ, मेरे को थोड़ा डर सा लग रहा है। मेरी जान।